सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने लैपटॉप पे अगर आपको क्रैकलिंग साउंड का इशू आ रहा है, यानी आपके लैपटॉप की जो ऑडियो है वो क्लियर नहीं आ रही, उसमें कुछ मतलब फटी फटी सी आवाज़ आ रही है या कुछ उसमें कट कट की आवाज़ आ रही है, मतलब क्लियर ऑडियो नहीं आ रही, तो उसको आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व कर सकते हो। और आपको एक और चीज़ मैं आप यहाँ पे बता दूँ कि ये जो प्रॉब्लम है क्रैकलिंग साउंड की, इसका कोई एक सोर्स नहीं होता, इसके वेरियस रीजन हो सकते हैं कि भाई ये प्रॉब्लम हर एक लैपटॉप पे डिपेंड करती है कि उसमें क्यों आ रही है। तो यहाँ पे मैं हर एक लैपटॉप की मतलब इशू को डिस्कस करने वाला हूँ। सो आपकी भी लैपटॉप की जो प्रॉब्लम है उसका रीज़न भी 100% इस वीडियो में मैं कवर कर दूंगा, और इसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की नीड नहीं है, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि भाई ऑडियो की प्रॉब्लम क्यों आ रही है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, पहले हम डिस्कस करेंगे जो कि 90% लैपटॉप में वही रीज़न होगा इस प्रॉब्लम का आने का, कि आपके लैपटॉप की स्पीकर्स हैं उनकी मेम्ब्रेन जो है ख़राब हो चुकी है। अब ये थोड़ा सुनने में आपको बुरा लग सकता है, शॉकिंग लग सकता है, और थोड़ा मतलब आपको डर भी लग रहा होगा, बट ऐसा डरने वाली बात नहीं है। ये हर एक लैपटॉप में कुछ समय बाद ये प्रॉब्लम आ जाती है, और ज़्यादातर जब आपका लैपटॉप 3-4 साल से ज़्यादा पुराना हो जाता है तब ये प्रॉब्लम आ जाती है। बाकी कुछ एक्सेप्शनल केसेज हैं कि जल्दी भी ये प्रॉब्लम आ जाए, क्योंकि कुछ लोग जो है बिल्कुल 100 में वॉल्यूम रख के अपने लैपटॉप को यूज़ करते हैं रेगुलर, जिससे कि जो है स्पीकर की मेम्ब्रेन जो है कुछ समय बाद जो है कमज़ोर हो जाती है, और उसमें जो है क्रैक्स आ जाते हैं, वो फट जाती है। इसकी वजह से वो फिर ख़राब वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करती है, राइट। और इस चीज़ को आप कंफर्म करने के लिए अब मैं बता देता हूँ कि भाई मतलब आपको अभी ये नहीं करना कि आपके लैपटॉप को खोल देना और उसके मतलब स्पीकर चेक करने लग पड़ने हैं। ऐसा आपको नहीं करना। लैपटॉप जो है बहुत ही सावधानी के साथ खोलना होता है यार, क्योंकि कुछ भी इसमें अगर मतलब कुछ स्क्रू वगैरह कुछ नहीं घूमा या कुछ ऐसा हो गया तो मतलब मदरबोर्ड के ख़राब होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। तो ये कोई कंप्यूटर नहीं है, डेस्कटॉप नहीं है जिसको आपने 2 मिनट में खोल के चेक कर लिया, राइट। तो पहले इसको हम बिल्कुल कन्फर्म करेंगे, तभी हम आगे जो है फर्दर डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। तो इसको कंफर्म करने के लिए अपने लैपटॉप पे आप कोई भी म्यूज़िक, हाई कोर म्यूज़िक की वीडियो जो है प्ले कर दो फुल वॉल्यूम पे, राइट। और उसके बाद अपने आपको पता ही है कि आपके लैपटॉप में जो अगर 2 स्पीकर हैं तो वो किस किस लोकेशन में है, तो वहाँ से ट्राई करो कि चेक करने की अगर दोनों में से ही जो है ख़राब साउंड आ रही है तो इट्स अ गुड न्यूज़ कि भाई आपके लैपटॉप की स्पीकर ख़राब नहीं है। अगर सिर्फ एक स्पीकर में से ही वाइब्रेशंस आ रही हैं या ख़राब साउंड आ रही है तो 101% जो है आपके लैपटॉप के जो स्पीकर्स हैं वो ख़राब है। बट इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए मैं एक सॉफ्टवेयर का मेथड भी बता देता हूँ। सिंपली आपको स्टार्ट आइकन पे क्लिक करके सेटिंग्स में जाना है, सिस्टम्स में हम जाते हैं एंड यहाँ पे आपको साउंड्स का ऑप्शन मिलता है। सेकेंड ऑप्शन ही साउंड्स का आ जाता है। यहाँ पे आपको जो है अपने स्पीकर्स लैपटॉप पे सिलेक्ट करना है। बेसिकली ये रियल टेक आर ऑडियो के नाम से ही जनरली लैपटॉप्स में होते हैं, तो इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट चैनल एंड राइट चैनल। तो अभी आपको पहले क्या करना है, जो लेफ्ट चैनल है उसको बिल्कुल जो है 0 पे कर देना है, एंड जो है वॉल्यूम जो है आप 100 में कर दीजिए, और राइट चैनल की 100 पे कर दीजिए। और अभी जो है आपके लैपटॉप का सिर्फ जो राइट स्पीकर होगा उसी से ही ऑडियो प्ले होगी। लेफ्ट स्पीकर है यानी लेफ्ट चैनल है उसमें से कोई भी ऑडियो नहीं आएगी। तो सिंपली हम टेस्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी मेरे जो है स्पीकर में से बिल्कुल क्लियर ऑडियो आई, कोई भी इसमें इशू नहीं आया, ठीक है। तो मतलब मेरा जो लैपटॉप का जो राइट चैनल है यानी राइट स्पीकर है उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये गुड साइन है कि भाई मेरा राइट स्पीकर बिल्कुल ओके है। और बट अभी इसको कंफर्म करने के लिए हमें जो है लेफ्ट चैनल को बिल्कुल 100 में करना है और राइट चैनल को 0 पे करना है। फिर से हम दोबारा टेस्ट पे करते हैं क्लिक। तो मेरे केस में दोनों स्पीकर में से क्लियर ऑडियो आई। आपके केस में क्या हो सकता है, मे बी जो है एक चैनल में से जो है ख़राब ऑडियो हो सकती है, ठीक है। मे बी वो लेफ्ट चैनल हो सकता है या राइट और चैनल हो सकता है। तो उस केस में 101% आपके लैपटॉप की स्पीकर जो है ख़राब है। मतलब जो भी राइट चैनल में से अगर ख़राब साउंड आ रही है तो आपका राइट स्पीकर ख़राब है, लेफ्ट से आ रही है तो लेफ्ट स्पीकर ख़राब है। अगर दोनों में से ही ख़राब साउंड आ रही है तो ये गुड न्यूज़ है। जी हाँ, गुड न्यूज़ है, क्योंकि उस केस में जो है कुछ अदर इशू हो सकता है आपके लैपटॉप में, क्योंकि एक साथ दोनों स्पीकर कभी ख़राब नहीं हो सकते। मतलब 0.001% चांसेस है ऐसा हो, क्योंकि लैपटॉप के 2 स्पीकर्स होते हैं और दोनों एक साथ ख़राब कभी नहीं होते। हमेशा पहले एक की मेम्ब्रेन ख़राब होती है, फिर कुछ समय बाद दूसरे की ख़राब होती है, राइट। तो अगर आपका लैपटॉप जो है इस तरह के सिम्टम शो करता है, तो मतलब अगर एक ही स्पीकर में से ख़राब साउंड आ रही है, एक से नहीं आ रही, एक ही चैनल से अगर ख़राब साउंड आ रही है तो आपके लैपटॉप का स्पीकर जो है वो ख़राब है। अब इसको रिप्लेस कैसे करना है, इसको ठीक कैसे करना है, तो ये बेसिकली कोई भी यहाँ पे सेटिंग्स से तो ठीक होने नहीं वाला। इसका एक ही ऑप्शन है कि आप उस चैनल को बिल्कुल डिसेबल कर सकते हैं। जैसे अगर आपके लेफ्ट चैनल से ख़राब साउंड आ रही है तो उसको बिल्कुल 0 पे कर दो और दैट्स ओके, ठीक है। और फिर आप मैनेज कर लो, एक ही चैनल से ऑडियो प्ले करो, राइट।
क्योंकि मतलब ये जो क्रैकलिंग साउंड होती है काफ़ी इरिटेटिंग होती है और काफ़ी बंदों को इरिटेट कर सकती है। बाकी इसका जो दूसरा जुगाड़ू मेथड है वो है ये कि आप एक्सटर्नल स्पीकर जो ब्लूटूथ वाला आता है या ऑक्स केबल वाला, वो जो है अपने लैपटॉप के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं इस थर्ड मेथड की, जो कि बिल्कुल परफेक्ट मेथड है कि भाई आप अपने लैपटॉप पे जो स्पीकर्स को जो है रिप्लेस करवा लो और आपका जो लैपटॉप है बिल्कुल मतलब जो ऐसे नया जैसा आया था उस कंडीशन में हो जाएगा, राइट। कोई भी उसमें हार्डवेयर इशू जो है नहीं रहेगा। तो स्पीकर को जब आप रिप्लेस करवाते हो, यहाँ पे गाइस आपको कुछ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ों का ध्यान रखना है कि भाई लैपटॉप के जो स्पीकर्स हैं आपको ऑफलाइन जो है परचेज नहीं करने या ऑफलाइन जो है रिप्लेस नहीं करवाने, क्योंकि हर एक जो है शॉपकीपर के पास आपके लैपटॉप के मॉडल के स्पीकर नहीं होंगे, क्योंकि उनके पास लैपटॉप मार्केट में हज़ारों लैपटॉप्स हैं और हर एक लैपटॉप की स्पीकर रखना किसी भी शॉपकीपर के पास पॉसिबल नहीं है। तो स्पीकर आपको हमेशा ऑनलाइन परचेज करना है। आप अमेजोन पे जो है अपने स्पीकर का अपने लैपटॉप का मॉडल नंबर डाल सकते हैं और स्पीकर डाल के सर्च कर सकते हैं। आपको वहाँ पे आपके लैपटॉप के मॉडल के परफेक्ट स्पीकर मिल जाएंगे और आपको उन्हीं को परचेज करना है। और इनका प्राइस अंडर 1000 ही रहता है हर एक मॉडल का। और अगर आपका लैपटॉप जो है सस्ता लैपटॉप है तो आपको 400-500 में मिल जाएंगे। अगर थोड़ा कॉस्टली है तो मतलब 800-900 में मिल जाएंगे, राइट। और आपको उनको वहाँ से परचेज करना है। और बात रही इंस्टॉलेशन की, तो आप खुद भी कर सकते हैं। यूट्यूब पे आप वीडियो दे सकते हैं, आपके हर एक लैपटॉप की जो है डिसअसेंबली वीडियो मिल जाती है। तो आपको सिंपली अपना लैपटॉप का बैक पैनल ओपन करना है, पुराने स्पीकर को बाहर निकालना है, लैपटॉप से उनको अनप्लग करना है उनके जो कनेक्टर्स हैं, और फिर आपको जो है नया स्पीकर्स को जो है प्लग इन करना है, कनेक्टर्स को आपको कनेक्ट कर देना है। दैट्स इट। ब्लैक पैनल को क्लोज करोगे और आपका लैपटॉप की स्पीकर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आप थोड़े टेक्निकल नहीं हो तो आप किसी लोकल शॉप से भी उनको जाके जो है इंस्टॉल करवा सकते हो, बट परचेज जो है ऑनलाइन ही करना है, क्योंकि ऑफलाइन में परफेक्ट स्पीकर नहीं मिलते। परफेक्ट अगर नहीं मिलेंगे तो वो आपको किसी और मॉडल के जो है लगा देंगे आपके लैपटॉप पे, जिससे कि आपका जो लैपटॉप के मदरबोर्ड में जो साउंड कार्ड होता है उसमें इशू आ सकता है, या फिर जो है आपको जो है पहले जैसी ऑडियो नहीं आएगी, थोड़ी कम ऑडियो आएगी, या फिर क्योंकि लैपटॉप पे अगर वो किसी और मॉडल के स्पीकर डाल देगा तो वो परफेक्ट जो है बॉडी के अंदर बैठते नहीं है, जिसके कारण आपके लैपटॉप में फ्यूचर में दोबारा जो है वाइब्रेशंस की इशू आ सकते हैं, या फिर जब आप अपने लैपटॉप पे फुल वॉल्यूम पे जो कुछ भी प्ले करेंगे तो कुछ वाइब्रेशंस आ सकती हैं। तो मतलब वो चीज़ आपको नहीं करनी है, आपको ऑनलाइन सेम मॉडल के ही परचेज करने हैं। लोकल शॉप से उसको इंस्टॉल करवा लीजिए या खुद कर लीजिए अगर आप थोड़ा टेक्निकल हैं, दैट्स इट। तो ये बिल्कुल परफेक्ट मेथड है। अब बात करते हैं उन सिस्टम की जिनमें कि हार्डवेयर से रिलेटेड इशू नहीं है, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया कैसे उसको चेक करना है। एंड अगर आपने चेक कर लिया और आपके लैपटॉप के स्पीकर जो है बिल्कुल ओके हैं, देन फिर भी जो है क्रैकलिंग की साउंड का इशू अगर आपको आ रहा है, देन गाइस 101% आपके जो लैपटॉप के ड्राइवर्स हैं वो मे बी करप्ट हैं। जो वीडियो एंड साउंड के जो ड्राइवर्स होते हैं आपके सिस्टम में वो करप्ट हैं, या फिर कुछ नए अपडेट्स आने के कारण उनमें कुछ बग्स हैं और जिसकी वजह से ये इशू आ रहा है। देन उस केस में गाइस आपको जो है एक सॉफ्टवेयर के थ्रू अपने सिस्टम के ड्राइवर्स को जो है अपडेट करना पड़ेगा, जो कि आता है ड्राइवर बूस्टर। और ये कोई मैं पेड प्रमोशन नहीं कर रहा, ये सॉफ्टवेयर है ही इतना पॉपुलर, इसको प्रमोशन की नीड नहीं है। तो सिंपली आपको जो है अपने गूगल पे सर्च करना है ड्राइवर बूस्टर 11। तो इसका जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो आपको डाउनलोड कर लेना है, सेटअप को इंस्टॉल कर लेना है। देन यहाँ पे जब आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे स्कैन का ऑप्शन मिलता है, सिंपली आपको स्कैन पे क्लिक करना है और ये आपके सभी ड्राइवर्स को जो है स्कैन करेगा। एंड मेरा तो यहाँ पे प्रो वर्जन है, आपका मे बी जो है फ्री वर्जन हो। और जो मेन हमारा ड्राइवर है जिसको आपको अपडेट करना है वो है साउंड वीडियो एंड गेम कंट्रोलर। अगर आपका फ्री वर्जन में ये ड्राइवर अपडेट हो जाता है तो वेल एंड गुड है, अगर नहीं होता देन आपको सिंपली जो है प्रो वर्जन परचेज करना पड़ेगा। बट गाइस यहाँ पे जो उसका प्रो वर्जन है वो बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है। यहाँ पे जो उसकी प्रो वर्जन की एक्टिवेशन की है काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है। बट यहाँ पे गाइस आपको हमारी वेबसाइट कंप्यूटर की स्टोर XYZ पे चले जाना है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट में मैं कर दूंगा। यहाँ पे गाइस आपको विंडोज एंड माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की जो है सभी एक्टिवेशन कीज मिल जाती हैं, सभी वर्जन की एंड जेन्युइन एक्टिवेशन की मिलती हैं। एंड यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, प्राइसेस देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब चीप प्राइसेस पे आपको एक्टिवेशन कीज मिलती हैं। एंड यहाँ पे एंटीवायरस आपको और अदर बेसिक सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर के सेक्शन में जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्राइवर बूस्टर प्रो एंड 1 PC 1 ईयर की एक्टिवेशन की आपको मिलेगी। एंड यहाँ पे सिर्फ 149 रुपीज़। तो अगर आपको जो है प्रो वर्जन पे अपग्रेड करना है और इसमें आपको अपने सभी ड्राइवर्स, गेम ड्राइवर्स सबको अपडेट करना है, तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। एंड डिलीवरी का जो ऑप्शन रहता है वो सिंपली यहाँ पे एक्सप्लेन कर रखा है। सिंपली आपको प्रोडक्ट जो है ऐड टू कार्ट करना है, यहाँ पे आपको जो है चेकआउट करना है। चेकआउट करने के बाद पेमेंट कंप्लीट करोगे तो आपको जो एक्टिवेशन की है आपकी प्रोवाइडेड ईमेल एड्रेस पे ही डिलीवर हो जाती है और आपको व्हाट्सएप पे ही हमारी टीम की तरफ से आपको अपडेट आ जाता है। तो आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। परचेज करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली एक्टिवेशन की डालना है और आप सभी ड्राइवर्स को है, मेरी रिकमेंडेशन रहेगी कि सभी को अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद गाइस आपको अपने सिस्टम को जो है रीबूट करना है। रीबूट जैसे करोगे देन आपको इस प्रॉब्लम को चेक करना है कि सिस्टम में कहीं आ तो नहीं रही। 101% गाइस नहीं आएगी, बट कुछ केसेस में कुछ
कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं कि मे बी जिनके ड्राइवर्स भी ठीक हों उसमें भी ये प्रॉब्लम आ रही है, देन उस केस में गाइस आप मे बी आपकी विंडोज़ में कुछ सेटिंग्स हैं जो कि आपसे ख़राब हो चुकी हैं, या फिर मे बी कुछ विंडोज़ की ऑटोमेटिक कुछ सेटिंग में दिक्कत आ चुकी है। तो उस केस में गाइस आपको मेरी इस वीडियो को देखना पड़ेगा, इसका आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो के आप कमेंट सेक्शन में भी चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स है जो भी मेरे जो व्यूअर्स हैं जिनको भी साउंड से रिलेटेड कोई भी इशू आ रहा था। तो आप इस वीडियो को फॉलो कर सकते हो। इस वीडियो को अगर आप फॉलो करोगे तो 101% आपकी सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। बाकी जो मैंने पहले मेथड बताया उन्हीं से ही जो है काफ़ी ज़्यादा व्यूअर्स की जो है 99 व्यूअर्स की जो है प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो चुकी होगी। नहीं हो रही है देन ये लास्ट ऑप्शन है, इसको आप जरूर देखिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बाकी गाइस आज की वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।